हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल अनुज डायरी में। दोस्तों, कोरोना का कहर दिन पे दिन बढ़ता ही जा रहा है और हर कोई इसी चीज़ को लेके अभी परेशान है। इसलिए मुझे लगा अगर मैं कुछ चीज़ें आप सभी को बताती हूँ और आप सेफ रहते हैं तो मुझे बहुत ही ज़्यादा सुकून मिलेगा। दोस्तों, डॉक्टर्स ने पाया है कोविड होने से वायरस सबसे पहले गले में रहता है। वायरस ज़्यादा बढ़ने से गले और छाती में मोटा कफ जमा होना शुरू हो जाता है, जिसके चलते सांस लेने में तकलीफ होती है। दोस्तों, ये कफ 3 दिन तक गले में रहता है। जैसे ही ये कफ फेफड़ों में जाता है तो परेशानी शुरू हो जाती है। ये किडनी, लीवर और लंग्स को डैमेज कर सकता है। वायरस जैसे ही गले में पहुंचता है तो गले में खराश, सूखी खांसी होना शुरू हो जाता है। फिर ये वायरस लंग्स में जाके लंग्स की थैली को डैमेज कर देता है और सांस लेने में बहुत ही तकलीफ होना शुरू हो जाता है। लंग्स में पानी भर जाता है और सांस ना ले पाने के कारण पेशेंट की मौत हो जाती है। ऐसे में कुछ लोगों को इतनी तकलीफ होती है जिसके चलते उन्हें वेंटिलेटर में भी रखना पड़ता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ गले में जमे हुए कफ को आसानी से कैसे आप खत्म कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है। और आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं लेकिन आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल के आइकन को बिल्कुल प्रेस कीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो को। फ्रेंड्स, इसके लिए आपको दिन भर में 5 से 6 लीटर गुनगुना पानी पीना है, हल्दी वाला दूध लेना है, गरम चाय, कॉफ़ी का सेवन करना है और जितना हो सके जो भी भोजन आप करें गरम से गरम खाएं, ताकि गरम पदार्थों के सेवन से गले में जमा हुआ कफ आपके पेट में चला जाएगा। हर रोज़ गर्म पानी में नमक डाल के गरारे करें या फिर हल्दी वाले पानी से गरारे करें। इसके अलावा आप बीटाडीन से भी गरारे कर सकते हैं। दोस्तों, अपने इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत बनाना है। डेली विटामिन सी, लहसुन, अदरक, दालचीनी, तुलसी के पत्तों का सेवन करना है। फ्रेंड्स, बहुत ही जल्द 18 साल से ऊपर के लोगों के लिए वैक्सीन उपलब्ध होने वाली है। तो मेरा आप सभी से रिक्वेस्ट है, जिनकी भी उम्र 18 साल से अधिक की है वैक्सीन जरूर ले लें और सेफ रहें, सुरक्षित रहें, घर पर रहें। कोशिश करें जब भी घर से बाहर निकलें मास्क लगाएं, सैनिटाइजर जरूर इस्तेमाल करें। उम्मीद है दोस्तों आज की वीडियो आप सभी को जरूर पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है दोस्तों लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आप सभी से छोटी सी विनती है, अगर मेरे चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्दी मिलती हूँ नए वीडियो के साथ, तब तक ख्याल रखें अपना, सुरक्षित रहें। थैंक यू सो मच।